दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कस्टमर का नाम है कि ये फ़िल्टर बहुत तेज़ आवाज़ आती है एसी से फर फर करके। तो ये एसी का कारण है, ये फ़िल्टर का ही। जब भी ये फ़िल्टर ब्लॉक होता है तब इसमें से आवाज़ आती है। देख सकते हैं आप लोग ये एसी। अभी क्या ये एसी अच्छा चल रहा है। जब भी ये फ़िल्टर चोक होता है इसका तब इसमें ऐसा प्रॉब्लम आता है। आप लोगों को फ़िल्टर चेक कर लेना अच्छे से, उसके बाद इसको साफ़ कर देना है। साफ़ करने के बाद इसका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। ये फ़िल्टर है, इसको अच्छे से धुल देना है। धुलने के बाद इसको लगा देना है फिर उसी जगह पे, फिर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।